अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, नया माल हमारा 2027 की कुर्बानी का आ चुका है। ये आपको इन्फॉर्मेशन वैसे दे दूं कि ये तकरीबन जो जानवर हैं ये सारे हमने सादकाबाद मंडी से लिए हैं। ठीक है, इस दफ़ा हमने इसमें दूध के लिए भी हमने कोई बछड़ियाँ ली हैं, वो भी आपको शौक करवाते हैं। लेकिन ये जो जानवर हैं सारे ये सादकाबाद के हैं। ठीक है, सादकाबाद मंडी आप जाएँ, आपको बहुत बहुत प्यारे जानवर मिलेंगे। आपको उठा के दिखाता हूँ। ये अब थके हुए हैं सारे। इनके सींग हमने काट दिए हैं, सींग आप देख सकते हैं। ठीक है, सींग पे दवाई शवाई लगाएंगे तो इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे। एक ये है और एक ये है, एक ये है। ये मैं आपको दिखा दूँ ज़रा सींग। ठीक है, ये आप सींग देखें। ये अभी ना पास नहीं आने देते, अभी इनको आदत नहीं है हमारी, तो इंशाल्लाह ऐसा ऐसा इनको आदत पड़ जाएगी। बाकी आपको बच्चियों का भी शौक करवाते हैं। बच्चियाँ जो हमने ली हैं, इस दफ़ा हमने सोचा कि दूध का भी काम कर लें। ये हमने एक जो है ना ये स्पर्म के लिए रख लिया है। स्लगर है ये, माशाल्लाह 4 दांत में है। और अब बाकी आपके सामने है, ये पिछले साल का ही हमने अभी रखा हुआ है। और ये हैं जी बच्चियाँ हमारी, ये खड़ी हैं। एक वो बैठी हुई है और एक ये चोलिस्तानी में है और एक ये बैठी हुई है। ये अभी माशाल्लाह हमने 5 ले ली हैं और 6 अभी रास्ते में हैं, वो भी सादकाबाद से लेके आ रहे हैं। ठीक है, कुछ मुल्तान के भी जानवर हैं, मुल्तान मंडी के भी, लेकिन ये जो ज़्यादातर हमारे हैं वो सादकाबाद मंडी के हैं। ये आपको वैसे इनकी मैं प्राइज़ें भी बता देता हूँ। ये जो बछड़ियाँ खड़ी है ये हमें पड़ी है 260 की। वो जो उसके साथ खड़ी है वो 280 की पड़ी है। ये चोलिस्तानी में पड़ी है 170 की। इस तरह ये वाली जो खड़ी है ये हमें 160 की पड़ी है, ये छोटी उम्र में। अब ये जानवर है ये हमें पड़ा है 3.5 का। ठीक है, ये मुख्तलिफ़ प्राइस है इनकी, तो आपको ज़रा आइडिया हो जाएगा। जो हज़रात बछड़ों का शौक़ करते हैं कुर्बानी के लिए, ये उनके लिए। ठीक है, अब ये जो जानवर है ये हमें पड़ा 4.5 लाख का। ठीक है जी, ये अभी खीरे हैं, पक्के खीरे हैं ये। इंशाल्लाह ये 4 महीने तक 2 दांत हो जाएगा। ये भी हमें 4.5 लाख का पड़ा है। तो ये मुख्तलिफ़ इनकी जानवरों की रेंज है। मैंने कहा मैं आपसे ज़रा डिस्कस करूं। ठीक है, ये जी हमने रखा हुआ है स्लगर स्पर्म के लिए। इसको देखें ज़रा आप, इस तरफ आओ ज़रा, इस तरफ। ठीक है जी, ये चेक करें, ये हमने रखा हुआ है स्लगर। ठीक है, ये अल्हम्दुलिल्लाह स्पर्म के लिए जी। इसका एक जो टीका है 10,000 रुपये का हम दे रहे हैं। जिस हज़रात को चाहिए वो रब्ता कर सकता है। ये तो अभी पास भी नहीं आने देता ना। तो ये आपके सामने तकरीबन 4 कनाल की जगह है जिसमें हमने ये सारा शेड सिस्टम बनाया हुआ है। और अभी उस तरफ हम नया अपना फार्म बना रहे हैं जिस पे अभी वर्किंग हो रही है। तो अल्लाह करे इंशाल्लाह वो भी जब कंप्लीट हो जाएगा आपको दिखाएंगे, शौक करवाएंगे। अभी हमारे तकरीबन 80 के करीब जानवर होने हैं, जिसमें से मेरा ख्याल हमने 30 ही अभी लेके आए। कुछ 30 तक ही हमारे पास पूरे हुए हैं। जगह की वजह से अभी हम नहीं लेके आ रहे मज़ीद माल, और गर्मी आपको पता है कि बहुत ज़्यादा है। ताफ़ भाई कुछ 150-200 जानवर हो जाएगा हमारा। हाँ जी, इतना जानवर हो जाएगा। ठीक है, तो ये हमारे जी ताफ़ भाई हैं, ये खातिम है इनके, बहुत ख़ास इनके खातिम है। ये बड़ी मोहब्बत करते हैं जानवरों से जी, तो जानवर भी इनसे बड़ी मोहब्बत करते हैं। आप देख रहे हैं ये अब बारिश का मौसम है तो ये सारे अंदर जा रहे हैं शेड के अंदर। ये ज़रूरी है किसी भी फार्मिंग में कि आपके पास ओपन एरिया भी मौजूद हो और आपके पास कवर्ड एरिया भी मौजूद हो। ये दो चीज़ें आपके पास नहीं होंगी तो फ़ायदा नहीं है। और एरिया खुला होना चाहिए। अभी ये जो बच्चियाँ हैं ये हमने लेके जानी हैं उधर पीछे अपने एरिया में, क्योंकि इनको क्रॉस करवाना है। तो इसी में से हम कोई चुनेंगे बछड़ा जिनसे हमने इनको क्रॉस करवाना है। तो ये टोटल हमारी जो इस जगह पे और इधर ये सारी इन्वेस्टमेंट की जगह तो अपनी थी 4 कनाल, बाकी ये सारी है। इसका मैं आपको फिर किसी ब्लॉग में बताऊंगा कि कितना बजट हमारा इसमें लगा है। तो बाकी वैक्सीनेशन है, एक प्रॉपर हमने डॉक्टर रखा हुआ है। डॉक्टर के साथ साथ जनाब बंदे रखने हैं, फिर चारे का ख़र्चा और सूखी रोटियां हैं उसमें, तो ये वंडा शंडा मिला के तो ये ठीक ठाक ख़र्चा जो है ना वो बन जाता है। ठीक है, बाकी जिस भाई ने जानवर लेना हो
बड़े माकूल रेट में लेना हो तो इंशाल्लाह हमसे रब्ता करें। और आपको इस चीज़ की गारंटी होगी कि इनके अंदर चर्बी नहीं होगी, फ़ैट नहीं होगा इनके अंदर। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा मीट निकलेगा इनके अंदर से और ख़ूबसूरत जानवर होगा। अल्लाह ताला जानवर जो है वो गोश्त की निस्बत तो नहीं रखनी चाहिए जानवर से, लेकिन ये कि खूबसूरती और आपकी नीयत खुलूस पे होती है कुर्बानी। तो ये इंशाल्लाह बहुत खूबसूरत जानवर होंगे, घर के तैयार करदा जानवर होंगे। इनको आलू वगैरह हम नहीं खिलाते, ठीक है। ये अभी आपके सामने भी खड़े हैं, ये अभी सिर्फ पक्के खीरे हैं, तो आप इनकी हेल्थ देखें किस तरह की इनकी हेल्थ है, ठीक है। और ये प्योर ब्रीड है, क्रॉस ब्रीड नहीं है। तो इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा जानवर देख के। जिस हज़रात ने भी लेने हो कॉन्टैक्ट नंबर हम आपको दे देंगे, तो आप रब्ता करें और तशरीफ़ भी लेके आएँ। अगर फार्मिंग के बारे से कोई बात कोई डिस्कस करनी है आप ज़रूर पूछें, ठीक है जी। तो अभी ये बछड़ियाँ भी इंशाल्लाह जब क्रॉस होंगी आपको बताएंगे किस एज पे हमने। अभी ये चोलिस्तान वाली जो है ना, ये हीट पे आ गई थी, लेकिन हमने इसको क्रॉस नहीं करवाया क्योंकि अभी इसकी एज नहीं है, ठीक है। तो इसलिए हमें अभी इसको क्रॉसिंग करना चाहिए। ये सारी बछड़ियाँ, ठीक है। ये आपके सामने आप देख भी सकते हैं चिट्ठा इनका 1 2 3। ये प्योर गुलाबी में ये हमें 6.5 लाख रुपए की पड़ी है, ये देखें जी आप, ठीक है जी। ये 6.5 लाख में हमें पड़ी है। बहुत खूबसूरत चीज़ है माशाल्लाह। बाकी ये सारी आपके सामने है, ठीक है जी, आप देख सकते हैं। बाकी इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में आपके साथ चीज़ें शेयर करेंगे, आपको बताएंगे। और आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को जी सब्सक्राइब करें और ताकि मज़ीद आपको वीडियोस भी मिल सकें, मज़ीद इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करें। ये ताफू भाई हैं, ये इनका नंबर मैं आपको दे दूँगा। जो भी हज़रात को रब्ता करना हो आप इनसे रब्ता कर सकते हैं, आपको ये मज़ीद गाइड कर देंगे इसके अंदर।